अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत के साथ होंगे। मैं हूँ शाहज़ेब शाह और आप देख रहे हैं अल सैयद टॉप कूल यूट्यूब चैनल। अच्छा, अभी ये वैक्यूम पंप लेके आए हैं, इसका रिव्यू करना है और इसको इस्तेमाल करके दिखाना है आपको कि ये किस तरीके के साथ जो है आपने इस्तेमाल करना है। सबसे पहले मैं आपको इसकी कुछ चीज़ें दिखाना चाहूँगा। ये चेक करें, ये वैल्यू का है जो कंपनी है, नाम है इसका। तो ये प्रोफेशनल लेवल पे जो इस्तेमाल किया जाता है ना, उस हवाले से ये हमारे पास आया है। तो और इसके अलावा इसकी जो मतलब कैपेसिटी है वो तकरीबन 6 टन तक को जो ये आसानी के साथ कर सकता है, 6 से 8 तक को। और ये आपके सामने इसकी कंडीशन है। और ऊपर से ऑयल जो है यहाँ से देखें चार्ज होता है। मैं खोल के भी आपको जो है दिखा देता हूँ कि ये किस तरीके के साथ इसके अंदर जो ऑयल है वो सर्कुलेट करता है। ये चेक करें, आपके शायद अंदर तो जो है अंधेरा है, शायद आपको नज़र आ जाए। तो ये सामने जो है ऑयल मौजूद है इसके पंप के अंदर, ठीक है। एक बात समझ आ गई है आपको। अच्छा, ये ना वैक्यूम पंप दो मौजूद हैं हमारे पास, एक साथ में आपको ब्लैक भी नज़र आ रहा है, ठीक है। अच्छा, वैक्यूम उससे भी हो जाता है 4 टन का यूनिट, ठीक है। एक और ये चीज़ भी देख लें, इसका ये लेवल है इसका ऑयल का, नज़र आ रहा है। ये लेवल से जब कम होना है ऑयल तो फिर आपको चार्ज करना पड़ेगा, ठीक हो गया। अच्छा, जो दूसरा वैक्यूम पंप है ना, ये 7 वाला, इससे भी ये वैक्यूम हो जाता है प्रॉपर, तो कोई मुश्किल नहीं है। आपने ये घबराना नहीं है कि आप जो है इसी के साथ करेंगे तो ये मतलब जो है ना बिल्कुल ठीक काम होगा। एसी जो है मैं आपको दिखा देता हूँ। चलिए, ये 4 टन का एसी है और तकरीबन 100 फुट के करीब इसको पाइप लगा है। चिट जो है इसकी रफ़ हो गई है, ठीक है। मैं आपको इसके जो फ्रंट और बैक से दिखा देता हूँ। ये चेक करें, डबल इसका फ़ैन है, ठीक है। ग्री का यूनिट है हमारे पास। स्टैंडिंग फ्लोर जो कैबिनेट अलमारी है वो है ये, ठीक है। और ये इसका मैं आपको बैक साइड से जो है इसका कंडेंसर दिखा देता हूँ, ठीक है। तो हॉट एंड कूल है लेकिन इन्वर्टर नहीं है, ठीक है। तो ये इसका पाइप जो है तकरीबन देख लें, आपको आइडिया हो जाएगा, तकरीबन 100 फीट जो है इसको लगा हुआ है, ठीक है। तो कंपैरिजन करके दिखा रहा हूँ, दोनों वैक्यूम पंप से आप वैक्यूम कर सकते हैं। काफ़ी लोग गिले शिकवे करते हैं तो काम जो है ना वो हो जाता है, आपने परेशान नहीं होना, ठीक है। चलिए, जो वैक्यूम पंप न्यू लेके आए हैं इसका जो है रिव्यू कर लेते हैं और इसको चला के जो है ना इसकी आपको ओरिजिनल साउंड है ना जो वो किस तरीके के साथ है वो दिखाते हैं, सुनाते हैं आपको, सुने। ठीक है जी, आवाज़ आपने सुन ली है। इस तरीके के साथ इसकी आवाज़ है और मेरे ख़्याल से 20 से 25 मिनट के अंदर काम हो जाना चाहिए। क्योंकि जो दूसरा ब्लैक वाला वैक्यूम आप साथ देख रहे हैं ना, हमारे पास तकरीबन 20 से 25 मिनट, 35 मिनट, 40 मिनट हद है। जो मतलब ब्लैक वाला हमारा है वो प्रॉपर काम कर जाता है। तो ये मतलब ज़्यादा कैपेसिटी वाला है, इसकी खींचने की जो पावर है ना वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। ये चेक करें, ये वैक्यूम होना जो है वो स्टार्ट हो गया है। मैं आपको थोड़ा सा गौर से दिखा देता हूँ। ये अब चेक करें, नज़र आ गया है आपको। अब गेज जो है ना बैक साइड पे आना स्टार्ट हो गई है। तो ये वैक्यूम मतलब प्रॉपर होना स्टार्ट हो गया है। और 20 से 25 मिनट तकरीबन हम इसको देंगे आसानी के साथ, क्योंकि चीज़ देखें ना ज़्यादा बड़ी है उसकी निस्बत। तो ज़रा रिज़ल्ट भी चेक करना है और आपको भी बताना है कि इसका क्या रिज़ल्ट आया है क्या नहीं, ठीक है। ये वैक्यूम पंप देख लें, हाँ, ये तकरीबन 1/2 HP का ये भी हमारे पास मौजूद है, ठीक है। तो चलिए, कुछ देर के लिए जो है वेट कर लेते हैं। 20 से 25 मिनट के बाद या आधे घंटे के बाद नेक्स्ट जो वीडियो है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये जनाब देखें, वैक्यूम जो है हो चुका है, ठीक है। अब ज़रा वैक्यूम की कंडीशन चेक कर लें, ठीक है। ये गेज जो है बिल्कुल बेहतरीन तरीके के साथ वैक्यूम कर चुकी है इसको, ठीक है। और इसकी साउंड भी जो है वो तब्दील हो गई है। और जो इसकी ये वाइब्रेशन आप देख रहे हैं ना, इधर से धुएँ भी मतलब काफ़ी निकल रहे हैं। ऑयल जो है ना काफ़ी गर्म हो गया है, पंप काफ़ी हीट अप हो गया है। ये चेक करें, जो पीछे मोटर का जो कूलिंग टावर है वो भी चल रहा है, कूलिंग फ़ैन जो है, ठीक है। तो इस तरीके के साथ मेरे ख़्याल से काम हो जाना है। लेकिन मैं एक चीज़ तो आपको बताऊंगा कि ये जो है ना काफ़ी ज़्यादा हीट हो गया है, ठीक है। तो पहले आपने इस तरह गेज जो है बंद कर लेनी है, फिर वैक्यूम बंद कर देना है, ठीक है। और इसकी जो लाइन है ये आपने ऐसे आराम से उतार के
और जो गैस चार्जिंग वाला अमल है वो आपने कर लेना है। थोड़ा सा मैं फिर भी आपको जो है दिखा दूंगा कि किस तरीके के साथ आपने गैस चार्ज करनी है। मुकम्मल वीडियो अगर आपने देखनी हो तो वो मैं आई बटन में भी लिंक दे दूंगा और जो डिस्क्रिप्शन है उसमें भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। फुल गैस चार्जिंग की वीडियो आपने जाके देख लेनी है, ठीक है। यहाँ पे बस आपको जो बात समझाना मकसद थी वो इस वैक्यूम का रिव्यू था और इन दोनों वैक्यूम पंप्स के दरमियान कंपैरिजन करके दिखाना था कि ये कामयाब हो सकता है या नहीं। तो मेरे ख़्याल से जो आपका 1 HP का या 1/2 HP का जो भी कंप्रेसर है, आप उससे भी 4 टन तक जो है वैक्यूम प्रॉपर कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है, ठीक है। तो आसानी के साथ हो जाएगा। काफ़ी लोग कहते हैं कि जी नहीं होता या बड़े सिस्टम में मसला आने लग जाता है, तो भाई कोई मसला नहीं आता। 200-300 यूनिट हम खुद चला रहे हैं 4 टन के, तो कोई ऐसा मुश्किल काम नहीं है जो मतलब बात ना समझ आए, ठीक है। लिक्विड फॉर्म में गैस चार्ज करनी है इस तरीके के साथ और तकरीबन 1.5 से 2 किलो गैस आपने दे के फिर यूनिट को ऑन करवाना है, ठीक है। बात समझ आ गई है आपको? तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो तक आप अपना रखिए बहुत सारा ख्याल।